हाय फ्रेंड्स, आज मैं अपने रसोई में आप लोगों के लिए चिली चिकन बनाने जा रही हूँ। उसकी बहुत ही आसान और सरल रेसिपी है। 200 ग्राम चिकन, 2 चम्मच मैदा, 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर, 1 कटा हुआ प्याज, 1 कटी हुई हरी मिर्च, आधा इंच कटा हुआ अदरक, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा लहसुन बारीक कटा हुआ, 1 अंडा, 2 चम्मच सोया सॉस, चिल्ली सॉस 1 चम्मच, 1 चम्मच टमाटो केचप और 1 गिलास पानी और कुकिंग ऑयल आपके चॉइस का। हम बनाना शुरू करते हैं। एक मिक्सिंग बाउल में चिकन लेंगे, एक चम्मच मैदा डालेंगे, 1 चम्मच कॉर्नफ्लावर डालेंगे, 1 चम्मच सोया सॉस, 1 चम्मच चिली सॉस, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक स्वाद अनुसार। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। 1 घंटे बाद निकाल के इसमें 1 अंडा डालेंगे, इसको अच्छे से मिलाएंगे। अब एक कढ़ाई को गरम करेंगे, उसमें कुकिंग ऑयल डालेंगे। आप अपने चॉइस का कोई भी कुकिंग ऑयल यूज कर सकते हैं। अब उसमें चिकन पीसेस डाल के फ्राई करेंगे। थोड़ा ये एक तरफ से करारा हो जाने के बाद उसको पलट के फिर से फ्राई करेंगे। तरह से सारे चिकन को फ्राई कर देंगे। एक्स्ट्रा तेल निकाल के रखेंगे। कढ़ाई में 2 चम्मच तेल डालेंगे, उसमें कटा हुआ प्याज, लहसुन, हरी मिर्च, अदरक डाल के भूनेंगे। एक मिनट भूनने के बाद उसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। ध्यान रखेंगे कि सोया सॉस में भी नमक होती है और 1 चम्मच सोया सॉस डाल के भूनेंगे। थोड़ा पानी डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच कॉर्नफ्लावर पानी में घोल के डालेंगे। सब चीज़ों को अच्छे से मिला के उबाल आने देंगे। 1 चम्मच चिली सॉस डालेंगे। अब इसमें चिकन पीसेस डाल देंगे और इसको ढक के पकाएंगे 5 मिनट के लिए।
इसमें मैं फ्रेश कुटा हुआ काली मिर्च डाल रही हूँ, उसका स्वाद बहुत अच्छा आता है दोस्तों। अब 1 चम्मच केचप डाल रही हूँ, टमाटो केचप। ले लीजिए, आपका सर्विंग के लिए रेडी है चिली चिकन। अब इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। अब इसे आप गर्मा गर्म फ्राइड राइस के साथ भी खा सकते हैं।